दोस्तों, अमेरिका के 1 करोड़ से ज्यादा लोग बर्फीले तूफानों की मुसीबत झेल रहे हैं। अमेरिका के टेक्सास और मेक्सिको की हालत बहुत खराब है दोस्तों, जिसके चलते वहां के लोग घरों में बंद है। पानी और तेल जैसी चीजें जम चुकी हैं। बर्फबारी के चलते बिजली का उत्पादन बंद है। बिजली की आपूर्ति पूरी तरह प्रभावित है और लोग बिना बिजली के घरों में बंद हैं। वहां पर पक्षी बर्फबारी के चलते जम चुके हैं। यदि दोस्तों आप इस वीडियो को YouTube पर देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना, और यदि Instagram पर देख रहे हो तो फॉलो कर लेना।